ये है लॉन्ड्री में यूज होने वाली कमर्शियल वॉशिंग मशीन, जिसे हमने एक आखिरी बार चेकआउट किया और इसकी डिटेल्स निकाले। इसकी डिटेल निकालने के बाद हमारी फटके हाथ में आ गई, क्योंकि ये भी हमारे औकात से बाहर थी। फिर क्या था, हमने अपना वॉशिंग मशीन मंगा लिया। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से मेरे ब्लॉग में स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमने चूज किया है वोल्टो का बेको 9 kg वेरिएंट वाला वॉशिंग मशीन। मैं घर पर नहीं था, तो हमने ऑर्डर देके ऑलरेडी रखा हुआ था। तो डिलीवरी वाले भाई साहब ने आए, बॉक्स विक्स निकाल के वॉशिंग मशीन रख के चले गए। मैं घर पे आया तो देखा, देख के दिल खुश हो गया, क्योंकि हमें जो चाहिए था फाइनली हमारे बजट में हमें सबसे बेस्ट चीज मिल गया है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कैसे हमें कपड़े धोने हैं, ये सब चीज़ें आपको हमारे अगली वीडियो में देखने की मिलेगी। तब तक मैं मेरी वॉशिंग मशीन को थोड़ा बहुत निहार तो लूँ, क्योंकि बहुत सर्च के बाद और अपने बजट में मैंने ये वॉशिंग मशीन लिया है। मैं स्क्रैच से धंधा शुरू कर रहा हूँ, आप सभी को ही पता है, तो मेरा बजट बहुत ही कम है। इसके लिए मैंने ये मशीन लिया है। मुझे ये मशीन टोटल 13,500 रुपये में पड़ा है। हो सकता है इसकी प्राइस कहीं ऊपर नीचे हो सकती है, बट मैंने ऑफलाइन ही लिया है और इसे 13,500 रुपये टोटल बजट गया है। उतना भी बजट मेरे लिए बहुत बड़ा था। देख सकते हैं, अभी मैं धीरे धीरे सब चीज़ें निकालूंगा, चेक करूंगा कौन कैसा होगा, क्योंकि मैंने लाइफ में कभी भी वॉशिंग मशीन अभी भी यूज़ नहीं किया है। तो ये मेरा फर्स्ट वॉशिंग मशीन है और इसे मैं मेरे बिजनेस के लिए भी इस्तेमाल करने वाला हूँ। ठीक है, तो मैं देख लेता हूँ पहले कैसे क्या करना है। मुझे भी पता नहीं है इसमें कहाँ कौन सी पाइप लगेगी, क्या लगेगा, और वो भाई साहब ने भी हमें बता के नहीं गए, तो हम सभी चीज़ों से अनजान है। फिर भी देख लेता हूँ पहले। स्टिकर जो लगे हैं मैं निकालूंगा और इसके बाद आपको आगे की अपडेट देता रहूँगा। चलिए अब पाइप निकाल लेते हैं। ड्रेन पाइप को हम कनेक्ट कर देते हैं। धीरे धीरे मुझे पता चल रहा है कौन क्या होगा, कैसे होगा, तो इसको निकाल के हम ड्रेन पाइप को कनेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, जिस भाई को नहीं पता है ड्रेन पाइप कैसे कनेक्ट करना है, देख लीजिए, वहाँ पे ऑलरेडी पिन दिया हुआ रहता है एक, और पीछे कनेक्शन दिया रहता है। तो पाइप को ले जाकर वहाँ पे प्लग करना है और वो पिन को लॉक कर देना है। तो ड्रेन का जो पानी निकलने का पाइप है वो पूरी तरीके से कनेक्ट हो जाता है। मैंने वायर ऑलरेडी प्लग को कर दिया है। ये सेमी ऑटोमेटिक है, तो आप मैनुअली इसमें वॉश कर सकते हैं। इसमें कुछ भी आप कैसे भी कर सकते हैं। और ये वाला पतला वाला पाइप है, उसे हमें नल को कनेक्ट करना रहेगा। देख लीजिए, एक वॉशिंग मशीन के टैप की इधर कनेक्ट कर दिया, जहाँ पे पानी का जो पानी जाता है अंदर टब में, वहाँ पे, और एक अपने डायरेक्ट नल में कनेक्ट कर दिया। तो इसमें दो है कि अगर आपको टब में पानी लेना है तो आप वॉशिंग टब कर दीजिए, और आपको डायरेक्ट ड्रायर में लेना है तो आपको स्लाइड करके ड्रायर में आपको कनेक्शन कर सकते हैं। तो पानी डायरेक्ट ड्रायर में गिरेगा। आपको कपड़े निचोड़ने के लिए जब भी पानी लगेंगे तो उसके लिए आप ड्रायर में स्विच कर सकते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं मेरे वॉशिंग मशीन में पानी आना चालू हो गया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।